सब्सक्राइब कीजिए AAKV ऑफिशियल चैनल को, साथ ही बेल आइकन भी दबाइए। लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए स्टार्ट करते हैं। तो कैसे दोस्तों, Huawei P40 Pro लॉन्च हो चुका है। तो फुल ओवरव्यू और फुल कंपैरिजन वीडियो में स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन, डिस्प्ले, कैमरा, परफॉर्मेंस और बैटरी स्टार्ट करते हैं। 8 GB 256 GB स्टोरेज, वाइट कलर का बॉक्स, 14 वॉट फास्ट चार्जिंग USB टाइप C केबल और ईयरफोन USB टाइप C कनेक्टिंग के साथ दिया जाता है। राइट साइड में रेड कलर का पावर अनलॉक बटन है, उसके ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स। फिर नीचे में दिया गया है हाइब्रिड सिम स्लॉट, प्राइमरी माइक्रोफोन USB टाइप C पोर्ट, स्पीकर ग्रिल। उसके ऊपर में ठीक उसके ऊपर दिया गया है सेकेंडरी माइक्रोफोन और IR ब्लास्टर। लेफ्ट साइड बिल्कुल क्लीन है, जो काफ़ी टिपिकल स्टाइल में दिया गया है। इसके बाद हम सीधा चलते हैं डिस्प्ले की तरफ। तो डिस्प्ले में चारों तरफ से काफ़ी अच्छे कर्व मिलते हैं। 6.58 इंचेस कर्व ओलेड स्क्रीन के साथ आता है। फुल HD रेजोल्यूशन, 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट इन डिस्प्ले, फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक। परफॉर्मेंस की बात करते हैं, EMUI वर्जन 10 सपोर्ट करता है। HMS गूगल सपोर्ट नहीं करता। Kirin 990 5G प्रोसेसर, 8 256 स्टोरेज के साथ आता है। तो गेमिंग काफ़ी मस्त है, तो आप इंजॉय कीजिए गेमिंग। बैटरी की बात करते हैं, 4200 mAh की वायरलेस चार्जिंग, वायरलेस फास्ट चार्जिंग, रिवर्स चार्जिंग, 40 वाट्स फास्ट चार्जिंग, सब चार्जिंग सपोर्ट करता है ये बैटरी। तो काफ़ी दमदार बैटरी दी गई है। तो अब बात करते हैं कैमरे की ओर। तो क्वाड रियल कैमरा सेटअप दिया है। 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा सेंसर, लो लाइट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी होने वाली है। 40 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा प्लस 40 मेगापिक्सल पर पेनोरामा कैमरा दिया गया है। 5x ऑप्टिकल जूम और 50x डिजिटल जूम सपोर्ट करता है। 1 3D टाइम फ्लाइट कैमरा, LED फ्लैश, माइक्रोफोन जूम, माइक्रोवेव वाला फंक्शन दिया। फ्रंट कैमरा की बात करते हैं, डुअल पंच होल 32 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और IR कैमरा फेस अनलॉक और बुके मोड के लिए दिया गया है। साथ ही फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी फास्ट है। इसका IP68 सर्टिफिकेट के साथ आता है। तो काफ़ी मस्त मोबाइल है। तो वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।